It is my proud privilege to welcome all the dignitaries over here this morning. Mr. D.C.Shukla, Mr. Santosh Gupta, and very renowned industrialist C. Manoj Gupta, all the faculty members, students. Now, very important topic has been selected by our director, interim budget, its impact on economy. Now this interim budget 2019 was presented by acting finance minister Piyush Goyal on Friday, on 1st February. It is a budget, but since it is election year and therefore it is called interim budget, full and final budget will be presented in the month of June or July when the new parliament comes in its place. Now this interim, it is not only the budget and the income and expenditure. I take in this way that this interim budget or the budget, it has just a structural change in the whole system. Generally, you know that for economy to grow, and our economy is growing at the rate of 8%, and it is the fastest growing economy in this country. And therefore, this government, whatsoever I take the name, it does not mean any political connections, although I like and agree that this Modi government has done a lot of work in the last 4 years. You know that any development of any country can only be done when macro level restructuring is required. For any growth of and development, you must meet roads, rail, other transportation system, and other infrastructural changes. In the last 4 years, certain restructuring parameters such as introduction of the GST, demonetization, and secondly and thirdly, this creation of monetary and policy committee and introduction of insolvency and bankruptcy court. By this restructuring, they have come this year for the growth trajectory. And therefore, this budget is targeting three segments which we are not very much given any importance for so many years. And those target segments are farmers, number one. Number two, farmers, and then middle class, and then unorganized worker. Whatever farmers, lot of work has been done for the agriculture for the last 4 years. All educational projects, they have been started. Minimum support price, 1.5 times it has been given. Various irrigational projects, they have been initiated. Urea has been colored and neem urea has been given and supply of the urea. Various inputs required for the agriculture, they have been provided by the government. And on account of this factor, agricultural productions were increased very much. And this has also created that this agricultural production, creation of agricultural production, and the subsidies, direct subsidies to farmers, it created some kind of imbalance. And what is imbalance? The demand factor and the supply factor. Much more production crops
and the reduction of a capital, reduction of a growth of population in this country come to 1%. Therefore, they were not getting a proper prices for their product, meaning thereby their condition was very much worsened. So that sector was neglected in this way, despite all the things and various inputs were given by the government. It created imbalance in the crop productions, because when there is a direct subsidies is given for certain inputs, then it is just to take the subsidies. Inadvertently, more inputs are used for the more production. 5 lakh तक की limit कर दी गई है इसमें. That is one thing is very important. 5 lakh की जो limit की गई है, limit नहीं की गई है. इसको दूसरे technical language से हैं. इसमें rebate दी गई है कि जिन लोग income 5 lakh तक है, उनको tax नहीं देना है. अगर 5 lakh एक रुपए है, तो पूरा tax देना है. जो 12,500 रुपए concession पूरा देना है, of course. तो इसका मतलब जिनकी 6 लाख इनकम है उनको कम नहीं होगा पार्ट, वो उनको पूरा देना पड़ेगा. हाँ, 5 लाख तक ही उनके लिए जीरो है. नॉर्मली जो है 3 लाख से 5 लाख तक हम जाते हैं, 2.5 लाख से 12,500 रुपए का टैक्स लगता है. वो अगर आपकी 5 लाख से ऊपर इनकम है तो 12,500 की जो रिबेट है वो नहीं मिलेगी, वो पूरा टैक्स देना पड़ेगा. तो दिस पर्टिकुलर बेनिफिट इज अवेलेबल ओनली टू द पर्सन हु आर हैविंग देयर इनकम बिलो 5 लाख. ओके, एक बहुत और कंसेशन है. नॉर्मली आप मालूम है ये बैंक, व्हेनेवर वी आर डिपॉजिटिंग एनी मनी इन बैंक, तो हमको जब 10,000 के ऊपर कोई इंटरेस्ट होता है तो दैट इंटरेस्ट इज सब्जेक्टेड टू द टीडीएस. अब प्रॉब्लम क्या होती थी, लिमिट इतनी बढ़ा दी गई. अब टीडीएस की वजह से बहुत से लोगों को रिटर्न भी दाखिल करने पड़ते थे, और बहुत से लोगों को करना क्या पड़ता था, उसका रिफंड भी लेना पड़ता था. बजट में भी बोला कि जस्ट प्रॉब्लम इज देने के लिए लोगों को, कि जब लिमिट इतनी बढ़ गई है तो 10,000 नहीं, उन्होंने उसके लिमिट 40,000 कर दी है. मींस वरिष्ठ लोगों के लिए पहले ही 50,000 थी, अब सबके लिए हो गई है. इन केस यू आर गेटिंग एनी इंटरेस्ट फ्रॉम द बैंक, ऑफ कोर्स अप टू 40,000 द अमाउंट विल नॉट बी सब्जेक्टेड टू द टीडीएस. मींस अगर आप लिमिट के अंदर 40,000 मिल रहा है तो आप कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी टीडीएस लेने की, सर्टिफिकेट लेने की, रिफंड लेने की. दैट थिंग हैज बीन टेकन अवे. ओके, 194 एक प्रॉब्लम क्या होता है, अगर किसी को इंटरेस्ट रेंट दिया जाता है 1,80,000 रुपए से ऊपर, तो उस पर टीडीएस कटता था, उसके लिमिट 2,40,000 कर दी गई है. अब मैं आपको आता हूं कॉर्पोरेट में, बिकॉज मोस्ट ऑफ द पीपल विल बी इंटरेस्टेड. और मेरा जो टॉपिक है कॉर्पोरेट टैक्सेशन, कॉर्पोरेट लॉट ऑफ थिंग्स नाउ इज व्हाट इज हैपनिंग. अर्लियर वी आर टॉकिंग अबाउट फ्यू करोड़, 10 crore, 100 crore. Nowadays, what's happening, the turnover of most of the corporates is starting 50 crore, 50,000 crore, 1 lakh crore. And now the profits, it's mind-boggling. अगर आप प्रॉफिट देखिए, कभी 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 कुछ कंपनियों के जो प्रॉफिट देखिए, बहुत से भारत के जो छोटे स्टेट हैं उनका जो बजट होता है उतने उनके प्रॉफिट्स है. तो अब जो आप समझिए, डू यू नो अर्लियर फ्यू डेज बैक, फ्यू इयर्स बैक, वी वेर गेटिंग the tax around 5 lakhs or 6 lakhs. अब क्या है आपको मालूम है, last year 10 lakh रुपया आया है income tax से, और इस साल का target है 11.5 lakh crore. इतना पैसा direct tax से आना है. वो बात सही है, अभी कुछ दिन पहले आया कि शायद 65,000 crore कम आ सकता है, अभी government estimate है उसके लिए जो भी करे. आप समझिए 11,500 crore का टैक्स, 1,00,000 crore का रहा है टैक्स भारत में. तो अब क्या है, रोल ऑफ द कॉर्पोरेट, इट कैन नॉट बी अंडर एम्फसाइज. अब आप समझिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल इनका है जो कॉर्पोरेट्स का, लेकिन कॉर्पोरेट्स का एक्सपेक्टेशन भी है, बिकॉज दे आर द पीपल हु आर क्रिएटिंग एम्प्लॉयमेंट, दे आर द पीपल हु आर गिविंग टैक्स, दे आर प्रोवाइडिंग ऑल द फैसिलिटीज. और जो भी हम लोग देख रहे हैं यार डेवलपमेंट इंटरनेशनल लेवल पे, इट इज बिकॉज ऑफ द कॉर्पोरेट्स. तो दे हैव ऑल्सो, वंस ए पर्सन इज गिविंग, ऑफकोर्स the volume, when the volume of the giving it grows, expectation also grows. तो उनकी expectation भी बहुत से हैं. हम कुछ expectation जो budget से हैं, हो सकता है जो अगले budget में है वो दूर हो. क्या problems आ रही हैं corporate को? देखिए corporate की सबसे बड़ी problem है non-clarity of the provisions. Long में what happens, India में एक चीज बहुत problem है, एक हम लोगों के साधारण तरह के, जब हम लोग कोई बात करते हैं तो हम clarity नहीं रखते हैं. हम कोई बात इतनी एम्बिगुअस रखते हैं कि जब हम चाहें अपने हिसाब से दोनों तरफ से कर लें.
तो नॉर्मली ये दिस इज द मेजर प्रॉब्लम ऑफ इंडियन टैक्स लॉज ऑल्सो कि जितने भी प्रोविजंस हैं वो ऐसे ही बनाए गए हैं कि उसमें क्लैरिटी नहीं है और उसमें होता क्या है जो भी असिस्टिंग ऑफिसर होता है जो गवर्नमेंट होती है जो गवर्नमेंट ब्यूरोक्रेट होता है नॉर्मली दे इंटरप्रेट द थिंग्स इन सच ए वे दैट इट इज कमिंग टू द एडवांटेज ऑफ टैक्स कलेक्टर बट दैट इज नॉट फेयर लॉ है चाहे आपको हमको फेवर करे या आपको फेवर करे सबके लिए बराबर होना चाहिए तो प्रॉब्लम नंबर वन इज नॉन क्लैरिटी ऑफ द प्रोविजंस तो उसके लिए क्या है बहुत से गवर्नमेंट के सर्कुलर्स भी आते हैं कुछ मेजर इश्यूज हैं मैं आपके सामने डिस्कस करना चाहता हूं कि जो मेजर इश्यूज है नंबर वन सबसे पहला एक है डीम डिविडेंड देखिए कोई भी कॉरपोरेट्स काम जब करता है तो सबसे पहले उसको क्या चाहिए कैपिटल चाहिए कैपिटल चाहिए बगैर कैपिटल को तो काम नहीं बनना है अब कैपिटल आए किससे और भारत ऐसे देश में बड़ी प्रॉब्लम क्या है कैपिटल कहां से आए बिकॉज कैपिटल तो हमारे पास उतनी है नहीं तो जब कोई क्लोजली हेल्ड कंपनी कोई भी एक गवर्नमेंट प्रमोट करती है जो छोटी हम सब लोग आप लोग बैठे हैं या बड़े हो तो एंटरप्रेन्योरशिप से आप लोग अपनी कंपनी बनाए बिजनेस करें अब आप सोचिए जब आप बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो कैपिटल कहां से लाएंगे कैपिटल तो अपने खास लोगों से लाएंगे जो आपके क्लोज लोग हैं वही तो आपका पैसा देंगे कोई आउटसाइडर वर्ल्ड वाला तो आपको पैसा देगा नहीं तो उसमें होता क्या है कि जो क्लोजली हेल्ड कंपनियां मीन्स जो कंपनियां बहुत क्लोज हैं जो जिसपे पब्लिक एट लार्ज इंटरेस्टेड नहीं है जिसे पब्लिक का इंटरेस्ट नहीं है उन कंपनियां जब अपनी कोई क्लोज कंपनियों से लेती हैं जिसमें शेयर होल्डिंग सर्टेन परसेंटेज से ज्यादा होती है 10% से ऊपर होती है टेक्निकल तो क्या होता है उसके ऊपर एक तलवार लटकती है डीम डिविडेंड की मीन्स अगर किसी कंपनी का प्रॉफिट है और उसका प्रॉफिट है वो रखा हुआ है और वो अपनी दूसरी कंपनी को देता है या क्लोज लोगों को देता है अब मालूम पड़ा हो सकता है प्लीज एक बार जरा आप सुनिएगा बहुत इंपॉर्टेंट चीज है आपके लिए भी अब कोई दूसरे को भी देता है मान लीजिए आपकी कंपनी है आपकी कंपनी में दूसरी कंपनी भी आपकी है उसमें भी आप शेयर होल्डर हैं आपने दूसरी कंपनी को चाहे आपने ब्याज पे भी पैसा दिया हो तो गवर्नमेंट क्या कहती है नहीं साहब ये ब्याज नहीं है आपने टैक्स बचाने के लिए डिविडेंड टैक्स बचाने के लिए पैसा दिया है और इसके लिए हम आपके ऊपर 30% टैक्स लगाएंगे या 18% टैक्स लगाएंगे अब आपने तो ब्याज पे दिया है पैसा वो कह रहे हैं सर ब्याज पे नहीं है आपने तो साइक्लिंग की है आपने डिविडेंड टैक्स डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स बचाया इसलिए इनको दिया है तो ये बहुत बड़ी तलवार लटक रही है और इसमें बहुत से कॉर्पोरेट्स में एक कंपनी दूसरी कंपनी को देती है कॉर्पोरेट